वेलकम टू प्रोटेक इलेक्ट्रोनिक्स वर्क फ्रेंड्स आशा करुँच समस्त भलरे थी आ भलरे था फ्रेंड्स देखिपार मो पाखे गोटे होम थिएटर अच्छी सोनी बट ये लोकाल अच्छी लोकाल जो शून्य आम रोचे ये देख देखा तो लोकाल मेड होम थिएटर प्रोब्लेम है आमर कौन डिस्प्ले आसुनी साउंड आसुनी किसी नहीं पूरा फुल डेड कंडीशन अच्छी फुल डेड कंडीशन कौन ना आम फुल डेड कंडीशन रे लाइट आसबनी कि साउंड आसबनी जदि आम करेन्ट रे सप्लाई देला लाइट आसुची फुल डेड कंडीशन नुहे बेले बेले एमती हुए कि किसी डिस्प्ले वगैरह आसेनी लाइट आसेनी इंडिकेट आसेनी कि करेन्ट लगे टक करके साउंड हुए तो साउंड हेल्ला आम जाना कि आईसी आम आक्टिव हो सप्लाई किसी गोटे जाऊँगी जो लगे टक करके साउंड हो तो से जिन भितर देखा मिलूनी तो मुझे फास्ट या मेन लीड को लगे दूसरी करेन्ट रे आ तुमको देखा देख ये है से बोर्ड ऑन अच्छी इंडिकेटर भी अच्छी फास्ट वोल्टेज देखा दूसरी एसी लाइन रखिके देखिपार 210 प्लस अच्छे आम वोल्टेज एटी आम वोल्टेज प्रेजेंट अच्छी देखो 212 210 आम वोल्टेज प्रेजेंट अच्छी तमाने आम वोल्टेज ओके अच्छी ये मुझे सप्लाई दूसरी आप देखा तुमको लाइट आसूची ना देख ये है आम इंटेक्स प्रोड है यहाँ आम लगी इंटेक्स देखिपार यहाँ इंटेक्स लाइट कड लगी तो ये लगेली स्विच ऑन अच्छी देख एपटे भी किसी आम लाइट वगैरह किसी भी आम आसुनी देखिपार डिस्प्ले किसी ना पछपटे स्विच भी देखी दूसरी बैक साइड ऑन ऑफ अच्छी ऑफ कली ऑफ रे तो किसी आसबनी से इंटेक्स देखिपार ऑन कली ऑन रे किसी आसबनी तो फुल डेड कंडीशन आम प्लग खराब थे भी हो पार कि आम किसी ट्रांसफॉर्मर खराब थे फुल डेड कंडीशन आसो जहाँ भी प्रोब्लेम अच्छी सेट को ओपन करवा देखा कंडीशन कौन बनूची मुझे सेट को ओपन करुँच तुमको देखा चैनल फर्स्ट टाइम विजिट कर चैनल गोटे सब्सक्राइब कर दियो साथ बेल आइकन को ऑल क्लिक कर दियो जमीती मोर प्रति अपडेट फास्ट नोटिफिकेशन फ्रेंड्स तुमको मिल जाए मुझे सेट को ओपन कर देखा देखिपार मुझे सेट को ओपन कर देती ये है आमर ट्रांसफॉर्मर ये है आमर जो एम्प्लीफायर सेक्शन रोचे जो आईसी आमर लगी ये टाइप आम रहा बोर्ड रहा तो मु कैमेरा एंगल आनिकी तुमको देखा कौन आम प्रोब्लेम होती कौन सॉल्यूशन हो पार तो केयरफुली सब बेले काम करो कहीं करेन्ट भी लगी पार आ गोटे जिन वायर भी आम ब्रेक हो तो गोटे काम करने अलग प्रोब्लेम जमी क्रिएट न हो जाए फ्रेंड्स ये देखिपार आम सेट पूरा परफेक्ट एंगल अच्छी तो आमर प्रोब्लेम कौन हो ये है आमर प्रोड रहा ये देखिपार येलो कलर तो येलो कलर प्रोड सप्लाई गले आमर कौटी जाऊँगी ना देखिपार ये आमर आउट हो दुईटा वायर गोटे वायर ट्रांसफॉर्मर लगी आ गोटे वायर स्विच देके आमर जाऊँगी तो आमर स्विच प्रोब्लेम हेले हम ये प्लग प्रोब्लेम हम तार प्रोब्लेम हेले भी आमर से टाइप कंडीशन हम तो आम टेस्ट करा मल्टीमीटर आ जोटा प्रोब्लेम अच्छी से जिनटा को ही केवल आम चेंज करवा से ही रिप्लेसमेंट करवा ना कि छेड़खानी करके अलग किसी प्रोब्लेम क्रिएट करवा तो फ्रेंड्स मल्टीमीटर नहीं मल्टीमीटर को देखो कंटिन्यूटी रेंज रे सेट कर मुझे साइड रे रखुची जहाँ जो रीडिंग आसला तुम जमी देखिपार तो मुझे कौन करुँचे आम फास्ट कंडीशन कौन है ना मल्टीमीटर स्विच को सब ऑन रख देख स्विच को ऑन रखिली ऑन रहा एबे मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज रे अच्छे देखिपार कंटिन्यूटी रेंज रे मल्टीमीटर आमर दुईटा प्रोड रे देखा रीडिंग के देख किसी रीडिंग ना जदि ये आमर ओके था कि ना कि आमर रीडिंग आसी था मैंने सप्लाई सेक्शन किसी गोटे ब्रेक अच्छी ना ट्रांसफॉर्मर भी जब इंटरनाल सर्ट हो गले तो रीडिंग आसो जो पूरा ब्रेक होगा एसी सेक्शन जो प्राइमरी सेक्शन से भी एमती प्रोब्लेम आसो तो ये देख ये किसी आसुनी रीडिंग तो आम कौन करवा गोटे आमर ये देखा बजर आस देख रीडिंग आसीगला ताने आम गोटे प्लग को ये कन्स्टाट रखा आ गोटे वायर को आम कौन करवा ना आमर गोटे वायर जाइए ट्रांसफॉर्मर को सेटा ही ट्रांसफॉर्मर देखिपार यहाँ यू दुईटा वायर गोटे यहाँ ब्लैकटा जाइए स्विच को आ गोटे जाइए ट्रांसफॉर्मर को तो आम ट्रांसफॉर्मर ये अठा लगे दिखाई अठा लगे दिखाई देखा तुमको देख ये टाइप रहा तो ये गोटे वायर को कौन करुँची ब्लैक रे गोटे प्रोड को रखुची मुझे कौन करुँचे ना स्विच रो ये देखुची आमर कौन रीडिंग आसुची कि ना स्विच रो दुईटा जाक पॉइंट रे स्विच ऑन भी आमर अच्छी देखिपार किसी रीडिंग आसुनी चेंज करुचे देख बजर आसला देखिपार मल्टीमीटर किसी रीडिंग आसिक जाऊँगी ताने आमर यू देखिपार मुझे जोटा धरी यू आमर यही पर्यंत लाइन ओके अच्छी बुझीपार ओके अच्छी तो एबे कौन करवा स्विच रो आर साइड रे देखा रीडिंग आसूची ना नहीं आमर आसुनी यहीटा को चेंज करवा
ଦେଖିପାରୁଛ ଏଇଟା ମୁଁ ଚେଞ୍ଜ କଲି ଏପଟୁ ହାତଟାରେ ଏଠୁ ପୁଣି ଏବେ ଦେଖିବା ଦେଖ ରିଡ଼ିଂ ଆସୁଛି ତାମାନେ ଆମର କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଏଇ କରେଣ୍ଟ ଯାଇକି ଏଇଟା ୟା ସହିତ ଲାଗିଛି ଏଇଠି ଦେଖିଦେଉଛି ଏଇଠି ଆସିପାରେ ବଜର ବୋଧେ ଏଇଟା ଅଠା ଲଗେଇ ଦିଆଯାଇଛି ତା ଉପରେ ଯେଉଁଥିଲାଗି ଆମର କିଛି ବି ବଜର ଶୋ କରୁନି ଅଠା ଲାଗିଯାଇଛି ତା ଉପରେ ତ ୟାକୁ ପୁରା ଛୋଟିଆ ତାର ଅଛି ଯଦି ଉଠେ ଦେଖ ଆସିଲା ତ ଟିକେ ନାକୁ ତାର ଅଛି ଯଦି ଲାଗିଗଲା ଅଧିକା ଜୋରସେ ଛିଡ଼ି ବି ଯାଇପାରେ ଦେଖିପାରୁଛ ଇଏ ହେଲା ଆମର ବଜର ହେଇଯାଏ ଓକେ ଅଛି ଇଏ ବି ଆମର ଏଇଠିକି ଓକେ ଅଛି ତାମାନେ ଆମର କ'ଣ ଅଛି ନା ଏଇ ୱାୟାରରେ ସପ୍ଲାଏ ଏଇ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆସୁଛି କରେଣ୍ଟ ନ ଦେଇକି ମୁଁ ଦେଖୁଛି କରେଣ୍ଟ ଦେଇକି ବି ତୁମେ ଟେଷ୍ଟ କରିପାରିବ ଭୋଲ୍ଟେଜ୍ କେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆସୁଛି ବିନା କରେଣ୍ଟରେ ଯେମିତି ଆମକୁ କମ୍ ସେ କମ୍ କରେଣ୍ଟ ୟୁଜ୍ କରିବା କରେଣ୍ଟ ଯେମିତି ଦେଖ ଏଥିରେ କୌଣସି କରେଣ୍ଟ ଲାଗିବାର ନାହିଁ ଖୋଲି ଦେଇଛି ମୁଁ ପ୍ଲଗ୍ ଖୋଲି ଦେଇଛି ଯେଉଁଥିଲାଗି ଆମେ ଆରାମସେ ରିପେୟାର କରିପାରିବା ତ ଆମର ଜାଣିଲେ କି ଏଇଠୁ ଏଇ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାର ଓକେ ଅଛି ଏଇଠୁ ଏଇ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାର ଓକେ ଅଛି ଦୁଇଟା ଯାକର ଆମର ରିଡ଼ିଂ ବଜର ଆସିବ ନହେଲେ ରିଡ଼ିଂ ଆସିବ ରିଡ଼ିଂ ଆସିଲେ ଜାଣିବ କି କିଛି ଗୋଟେ ସର୍କିଟ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଉଛି ତାମାନେ ଆମର କ'ଣ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଉଛି ନା ଏଇ ସୁଇଚ୍ ପଏଣ୍ଟ ଦୁଇଟାକୁ ଦେଖିବା ଦେଖ ସୁଇଚ୍ ପଏଣ୍ଟରେ ସୁଇଚ୍ ଅନ୍ ଅଛି ନା ଅଫ୍ ଅଛି ଆଉ ଥରେ ଦେଖିବା ସୁଇଚ୍ ଅଛି ଅନ୍ ଅଛି ଏବେ ସୁଇଚ୍ ପଏଣ୍ଟ ଦୁଇଟାକୁ ଦେଖିବା ଆମର କେତେ ରିଡ଼ିଂ ଆସୁଛି କ'ଣ ଦେଖ କିଛି ବି ରିଡ଼ିଂ ନାହିଁ ବଜର ବି ନାହିଁ କିଛି ନାହିଁ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ସୁଇଚ୍ ନେଉଛି ये देखिपार सुइच सुइच रे जोटा लाइन अच्छी सेटा हला हमर ऑन जोटा सर्किल अच्छी सेटा हला हमर ऑफ टाइम रे देखो देख मल्टीमीटर को देखिपार किसी भी बजर ना रीडिंग ना एवं सुइच करुच्ची ऑन देखिपार रीडिंग होगी आमर रहा बजर भी आसूची तामान आमर ए सुइचटा ही प्रोब्लेम अच्छी एवं आग सुइच को रिप्लेसमेंट करवा तापर देखा आम सेट ओके हो कि ना पुणी आग को बढ़िया तो फास्ट मुझे सुइच को रिप्लेसमेंट करुच्ची ग्लू उठेगी कंटिन्यू कर वीडियो को फास्ट टू लास्ट पर्यंत कौन फेक वीडियो मो चैनल में अपलोड करूँ सुइच तो सुइच को मुझे ओपन कर देछि न्यू सुइच को सेट उठे एटा देखो से गोटे सुइच सेम सुइच तो सुइच को रिप्लेसमेंट करवा तो देखि पारुछो ये सी सुइच तो फास्ट एथरे हल्का हल्का सोल्डिंग लगे देवा देखि पारुछो बेसी टाइम रखिबो नले सुइच भी हमर डैमेज हो जो पूरा स्लाइड हल्का हल्का लगे दे देखो ये टाइप सोल्डिंग लगे देवा एबे कौन करूँ सुइच को फिक्स कर दूसरी फिक्स है एबे जो पॉइंट दीटा आमर सुइच रु ही काटी थिले से पॉइंट दीटा ही एटा सोल्डिंग करिया गोटे पॉइंट एटा सोल्डिंग कर दूचे एबे देखो मु सोल्डिंग प्रॉपर कर दूची एबे देखो सोल्डिंग हो सारी सोल्डिंग हो गला एबे मल्टीमीटर से सेम स्विच ऑन अच्छी मल्टीमीटर देखो सही कंटिन्यूटी रेंज रे अच्छी एबे देखो रीडिंग आसुची ना नहीं देखो कुछ एठे देखि पारुछो एबे रीडिंग हमर आसुची तो एबे सेट को सप्लाई दबा देखिबा हमर सेट ऑन होची ना नहीं कंटिन्यू करो भाई वीडियो को हमर लाइट आसे दरकार सेट लाइट आसी गले जानि हम सेट ऑन हो जाउची तो मु एबे रीडिंग आसला एबे मु सेट को पैक करूची आ तुमको देखाउची पारुछो एबे मु सप्लाई दोची आ तुमको देखाउची देखि पारुछो हमर लाइट भी एटा रनिंग होची डिस्प्ले लाइट भी आसुची जते जोटा हमको हल्का हल्का लागुची जोना पडुची काना लाइट रो अधिका लाइट हे जाउची देखि पारुछो एटा हमर लाइट ऑन ऑफ रे चलीची देखो ये है डिस्प्ले लाइट अलग जो आम हाईलाइट लगी ऊपर से लगे लाइट आम जना पड़ा ये देखो आम लाइट भी रनिंग करुचे आराम से भाई देखो सिस्टम आमर पूरा ओके अच्छे फ्लैश लगाऊँ देखो ए स्विच ऑफ कली देखो डिस्प्ले बंद है डिस्प्ले आउ थे स्टार्ट है तो आम सेट पूरा ओके हो जाए राम राम भाई पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो केमती लगे कमेंट सेक्शन में शेयर करो जोटा ही आम प्रोब्लेम था से जिनटा को भी आम रिप्लेसमेंट कले आम जो अधिका लाइट होता है से डिस्प्लेटा जना पड़ू ना तुमको जो लाइट आम बंद करदे कहीं जो ऊपर लाइट लगे से लाइट डिस्प्लेटा जना पड़ू ना ओभर लाइट होता